हेलो गाइस, तो मैं कर रही हूँ यहाँ पे स्नीजिंग का चैलेंज। रियल चैलेंज है, रियल छींक है, मतलब स्नीजिंग मतलब छींक का चैलेंज। तो मुझे छींक नहीं आ रही थी, तो मैंने यहाँ पे सूंघी थी लाल मिर्च का पाउडर। तो उससे मुझे छींक पे छींक आती रही है। तो फुल वीडियो आप देखने के लिए मेरे चैनल को करें सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक, और कमेंट बॉक्स में जाके इस व्लॉग का, इस चैलेंज का फुल वीडियो आप देख सकते हैं। तो मैं दे रही हूँ अपना लिंक इस वीडियो का। फुल वीडियो आप देखिए और बहुत इंटरेस्टिंग चैलेंज है। रियल छींक आई है मुझे।